हेलो एवरीवन, माय नेम इज़ आरिम खान एंड वेलकम टू अवर चैनल टेक्निकल आरिम। तो गाइज आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं टिकटॉक के ऊपर। टिकटॉक में एक पहले ऑप्शन अवेलेबल था माई साउंड का, उसके बाद उस ऑप्शन को हटाकर वहाँ पर कोई भी ऑप्शन ऐड नहीं किया गया। तो आप किसी वीडियो का ही साउंड यूज़ कर सकते हैं, पर आप पर्सनली साउंड को यूज़ नहीं कर सकते थे। लेकिन अब एक और टिकटॉक का अपडेट आ गया है जिसमें आप अपना साउंड यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप अपना साउंड किस तरीके से यूज़ करें। तो अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाके पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको हमारी हर वीडियो का अपडेट मिल जाएगा। तो बिना वक्त गवाए लेट्स गेट स्टार्टेड। तो गाइज हमें सबसे पहले अपना टिकटॉक एप्लीकेशन ओपन कर लेते हैं। तो हम अपना टिकटॉक एप्लीकेशन ओपन करेंगे, उसके बाद हमें सिंपली इस वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर एक ऐड आ साउंड का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर एक माई साउंड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। पहले ये ऑप्शन यहाँ पर था, लेकिन अब इस ऑप्शन को यहाँ पर ऐड कर दिया गया है। पहले ये माई फेवरेट के राइट साइड में था और अब इसे माई साउंड में कर दिया गया। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिला है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में से लिंक लेके आप जाके अपने टिकटॉक एप्लीकेशन को अपडेट कर लीजिए, जिससे आप अपना पर्सनली साउंड उसमें यूज़ कर सकें। तो आप देख सकते हैं सिंपली मैं अपने सारे पर्सनली साउंड यूज़ कर सकता हूँ, जो भी मेरे पास साउंड है। तो आप सिंपली देख सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। और इस वीडियो पे हम लाइक एम करते हैं 10 लाइक्स का। थैंक्स फॉर वॉचिंग।